when you are doing meditation, you are not becoming better at meditation, you are becoming better at life. So now we have to take a call whether busy is important or becoming better at life is more important. And according to the scientist also, it is proven that meditation is the new caffeine for your mind. It activates your mind so much, and left and right hemisphere ke beech mein jo gap rehta hai wo thick hone lag jata hai. The gap starts filling up and you become better at everything, in emotional quotient also, and your application of whatever you have learned or seen from the world. And jaise hum gym pe jaate hai, so we don't only exercise right hand, we exercise both the hands. Weight in both the hands. So that's why meditation is one exercise for your brain which work on right and left together. So that's why I feel meditation is the must, and it's the need of the hour, according to me. And meditation can be done at any age. I conduct meditation session for kids also, for teenagers also, adults, old age people, everyone. Yes. So all age, all married, unmarried, single, divorcee, whatever, whoever wants to do. And what is this breakfast about? Breakfast is when we meditate, we calm our mind, and I feel that whatever you are eating, your body starts becoming that only. Your thoughts start becoming that way. If you are eating like heavy food, I'm not here promoting any diet or something. But yes, if we are eating like heavy fried food, then it irritates our system internally, and then that irritation goes to our mind and we start, getting irritated. We generally notice when we eat heavy or outside, because I also strongly believe that everything is energy. Food is also energy. When it's cooked at home by yourself, the energies and vibration of food is different. So that's the reason I believe that meditation and breakfast club, so that we can meditate and then we can connect much better with each other by having breakfast together and create that energy forever. Because nowadays I feel that we are becoming so digital that we are always on the phone. So that's the way we can connect with actual human beings, not only on Facebook or Instagram. So this is very nice. Navnidhi means something new, and this is a very old trait of wisdom, that meditate ka matlab hai shant rehna, shant baith jana, kuch nahi karna. Meditation karna nahi hota hai, meditation kuch nahi karne ko meditate bolte hai, ke dhyan mein baith jao. To dhyan kis cheez pe rehta hai? Khalipan mein, खाली स्पेस में ध्यान रहता है. और जब स्पेस खाली होता है, तब चैतन्य की जो ज्योत है वो हमें जागृत होती है, और ये चैतन्य की ज्योत से हमारा बोध जागृत हो जाता है, हमको सूझने पर लगता है सब. और मेडिटेशन से हमारे अंदर की जितनी भी वृत्तियां हैं, हमारे अंदर की जितनी भी एंडोक्राइन सिस्टम है, जितने भी ऑर्गन्स हैं, सब रीओरियंट होते हैं, अच्छे से काम करने लगते हैं. सेहत के लिए बहुत अच्छा है, स्वास्थ्य अच्छा बनता है, क्योंकि स्वास्थ्य का जो इसका जो ये है परिभाषा है, स्वास्थ्य की परिभाषा स्वयं में स्थित होना. स्थित का मतलब है उपस्थित, उपस्थित यानी होना, टू बी, और ऊपर वाले की उपस्थिति में होना, इन द प्रेजेंस ऑफ द डिवाइन लाइट. जैसे हमने बताया कि जैसे लोग बोलते हैं माइंडफुलनेस, तो इट इज़ एक्चुअली एम्प्टी माइंड ऑफ थॉट्स बट फुल ऑफ अवेयरनेस ऑफ लाइट. व्हेन द माइंड इज एम्प्टी ऑफ थॉट्स एंड फुल ऑफ अवेयरनेस ऑफ लाइट, उसको हम ध्यान बोलते हैं. और ध्यान जब यहाँ से चाइना गया, जापान गया, तो ध्यान का ज्ञान हो गया, ध्यान का जेन हो गया, और खालीपन को जेन बोलते हैं. और यही खालीपन से हर चीज़ की उपलब्धि हो सकती है. अगर कुछ खाली होगा तो उसमें से सारा संसार, सारा विश्व निकलेगा. खालीपन में से ये पूरे विश्व का जन्म हुआ है कि नहीं?
अगर विश्व भरा हुआ तो अब तक खत्म हो गया रहता। चूंकि विश्व खाली है, वो ऊपर वाले की माया है, उसमें से कुछ ना कुछ वो निकालते रहते हैं। हम लोग कुछ भी क्रिएट कर सकते हैं मेडिटेशन से। सो मेडिटेशन इज अ क्रिएटिव आर्ट, इट इज अ परफॉर्मिंग आर्ट, इट्स अ प्रोडक्टिव आर्ट, और मेडिटेशन इज अ हीलिंग आर्ट, सेल्फ हीलिंग आर्ट। आप अपने आप को भी हील कर सकते हो, जिसको हम बोलते हैं तंदुरुस्ती, तन की दुरुस्ती। मेडिटेशन से तन की दुरुस्ती होती है। फिर हम लोग मंत्र जप करते हैं, मन के अंदर से जो आवाज आए, हाँ, और उसकी अगर मीनिंग से, अगर उसकी परिभाषा से, अंडरस्टैंडिंग के साथ अगर आप मंत्र जप करो तो उसका जो फायदा है, उसका इफेक्ट है, बहुत अच्छा होगा। जब वही बातें हमारे कानों पे पड़ती हैं तो हमारे बॉडी पे भी, हमारे फिजियोलॉजी पे अच्छी इफेक्ट पड़ती है। और वही जब शब्द मंत्र के, जप के, तप के बाहर की तरफ पड़ते हैं तो हमारे पर्यावरण में, जो हमारी एटमॉस्फेयर है, एम्बियंस है, एनवायरनमेंट है, तो उसमें भी परिवर्तन आता है। जैसे अगर मैं बोलूं, बच्चों मैं आपसे बहुत प्यार करता हूं, तो सिर्फ यही बात आपके कानों पर जब पड़ती है तो आपको अंदर एक खुशहाली होती है। खुशहाली क्यों हुई? कि आपके अंदर एक डोपामिन करके एक हार्मोन है, वो ट्रिगर हुआ, आपने अच्छी बात सुनी। जब आपके माता पिता आपको बोलते हैं कि बच्चे यू आर सच अ क्यूट, सच अ प्रिटी चाइल्ड, आई लव यू वेरी मच, तो ऑक्सीटोसिन, डोपामिन की जो उपलब्धि है वो अंदर से अपने आप सीक्रेट होने लगती है। सो उससे हमारे रसायन भी सीक्रेट होते हैं, बायोकेमिस्ट्री भी चेंज होती है। सो या तो ध्यान करो, जप करो, तप करो, मंत्र करो, जो करो, प्रेम भाव से करो। और प्रेम भाव में ही हीलिंग है, जिसको हम हेल्थ बोलते हैं। हेल्थ इज नथिंग बट प्रोसेस ऑफ हीलिंग। हाँ, एक परिवर्तन होता है हमारे बॉडी में, हमारे शरीर में, हमारे मन में, मन के सारे तनाव विसर्जित हो जाते हैं। आध्यात्मिक रूप से हम बिल्कुल बॉयंट हो जाते हैं, अवेयरनेस, जागृत हो जाते हैं, चैतन्य भाव हो जाता है। चैतन्य भाव में आपको हर चीज़ के हजार मतलब समझ में आते हैं, हर चीज़ के 10 कदम आगे दिखाई देने लगता है, हर चीज़ का एक मतलब निकलता है, हर कनेक्शन से आप एक जोड़ निकालते हो, तब जाके आपको दुनिया एक जोड़ जैसी एक जुट दिखती है। उसका नाम है योग, योगा, युज। और नवनिधि जी मैडम जो काम कर रही है, बहुत ही सुंदर काम है। बच्चों के साथ मेडिटेशन करना, उनके साथ नाश्ता करना, उनको प्यार देना, ममता देना, माया देना, प्रेम भरी बातें सिखाना, इससे क्या होगा, हमारा भविष्य सुधरेगा। हमारा जो लाइफ में होप है ना, होप, विश्वास, यकीन, होप, इसी चीज़ पे हम लोग जिंदा भी रह सकते हैं, इसी चीज़ से चमत्कार भी हो सकते हैं। आप किसी भी चीज़ में यकीन रखो, होप रखो, आपके ईश्वर पे हो या अल्लाह पे हो, और देखिए कैसे जादू होता है। रोज जादू होगा, रोज जो चाहोगे होगा, मन की सारी बातें पूरी होगी। और कभी कभी जब मन की बातें पूरी ना हो तो अच्छी बात है। अमिताभ बच्चन जी के पिताजी कहते हैं, जब हमारे अनुसार, इच्छा अनुसार हो तो अच्छा, हमारे इच्छा के अनुसार ना हो तो और अच्छा, वो ईश्वर की इच्छा के अनुसार। तो नवनिधि के मेडिटेशन के साथ आप हो जाए एनर्जाइज, मैक्सिमाइज, ऑप्टिमाइज, मेस्मराइज, और हो जाए मिकीमाइज। तो मैं इसी बात के साथ मैं छुट्टी लूँगा। ये बच्चे आपके भी हैं, हमारे भी हैं। डू योर बेस्ट, आई एम वेरी इम्प्रेस्ड, आई एम वेरी हैप्पी दैट यू आर डूइंग समथिंग वंडरफुल। बुलाइएगा कभी, सेवा करने के लिए हम पहुँच जाए।
डे है और उसके निमित्त मैं नवनिधि के वाधवा को, उनके इनर जीवा को बहुत बहुत अभिनंदन देना चाहती हूँ। यहाँ राबिया जी हैं जायंट्स वेलफेयर के तरफ से, NIID के बच्चे भी यहाँ है, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ इंटीरियर एंड फैशन डिजाइनिंग के बच्चे। फर्स्ट ऑफ ऑल हैप्पी चिल्ड्रंस डे टू ऑल ऑफ यू, एंड यू ऑल आर नो लॉन्गर चिल्ड्रन, यू ऑल आर यंग अडल्ट्स। मैं सिर्फ ये कहना चाहती हूँ कि मेडिटेशन हो या योगा, हमारी संस्था जायंट्स वेलफेयर और आई लव मुंबई ऑफ कोर्स योगा बाय द बे करती है। मैं बहुत ही खुश हूँ कि मिस वाधवा ये बच्चों के साथ मेडिटेशन और ब्रेकफास्ट क्लब चलाती है। आई थिंक टुडे इज़ द करेक्ट डे टू लॉन्च बिकॉज चिल्ड्रंस डे स्पीक्स अबाउट द यूथ। द यूथ इज नॉट द फ्यूचर, यू आर द प्रेजेंट। तो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है ये समझने के लिए कि युवा वर्ग जो वो है भविष्य नहीं है, वर्तमान है, और उस वर्तमान में आप सब अच्छा काम करते रहें, इनर इंजीनियरिंग कीजिए, मेडिटेशन कीजिए, योगा कीजिए, और उसके साथ साथ जो भी फील्ड में आप अपना नाम कमाना चाहते हो ताकि आप शिक्षित, सुरक्षित और आत्मनिर्भर रहें। यही मेरा लिमिटेड मैसेज है ऑन चिल्ड्रंस डे। हैप्पी चिल्ड्रंस डे वंस अगेन। सभी कुछ कहता है, हम सब माता पिता भी गुनहगार हैं बिकॉज ऑल पेरेंट्स आर ओवर अचीवर्स। हमारा बच्चा फर्स्ट आए, सबसे आगे जाए, ये क्लास में जाए, वो क्लास में जाए, ये सब चीज़ों का कोई मायना नहीं रखता है। आई थिंक टू बी हैप्पी इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट। और कहीं ना कहीं जब आप ये समझ ले, हैप्पीनेस स्टार्ट्स फ्रॉम द माइंड, इफ योर माइंड इज
be in the present. Best. तो हम अपने राइट हेमिस्फेयर और लेफ्ट हेमिस्फेयर को सिंक में ला रहे हैं. तो हमारा, जैसे आजकल मैं देखती हूँ कि हमारा यूथ बहुत इमोशनली ड्रेन्ड रहता है सोशल मीडिया से, रिलेशनशिप्स को लेके, अपने बहुत सारी चीज़ों को लेके. तो जब हम मेडिटेट करते हैं तो हमारा राइट एंड लेफ्ट हेमिस्फेयर में सिंक आने लगता है. सो हम बहुत कुछ अपने इमोशन पार्ट है हमारा, उसको हम कंट्रोल कर सकते हैं. हम बिना इमोशनल हुए, बिना ड्रेन हुए, हम अच्छे डिसीजन लाइफ में ले सकते हैं, फोकस करते हैं. और प्लस हमारा माइंड 65,000 थॉट्स क्रिएट करता है एवरी डे, तो उसको एग्जीक्यूट करना कोई पॉसिबिलिटी नहीं है. दैट्स लाइक अ स्पीड ऑफ अ लाइट. सो इफ वी वॉन्ट टू फोकस इन लाइफ, वी वॉन्ट पर्टिकुलर थिंग क्लैरिटी इज इन अवर लाइफ, वी शुड मेडिटेट. जुड़ने के लिए कॉन्टैक्ट डिटेल्स हैं, आप उधर कॉन्टैक्ट कीजिए तो आप हमारा क्लब ज्वाइन कर सकते हैं. और फिर वी विल मेक इट, जितने ज़्यादा लोग जुड़ेंगे उतना ही ज़्यादा फ़ायदा है सबका भी, क्योंकि मेडिटेट करेंगे हम अपने माइंड पे कंट्रोल कर लेंगे. बिकॉज चाइना जी ने भी बोला कि अगर माइंड हैप्पी है तभी हम एक हैप्पी लाइफ क्रिएट कर सकते हैं. टू हैव अ बेटर लाइफ वी शुड meditate every day to become a good at life.